पाकिस्तान और भारत के दरमियान तनाज हल हो गया गुजशत हफ्ते दोनों ममालिक एक दूसरे पर मिजाइल बरसा रहे थे मैंने कशीदगी रुकवाई दोनों ममालिक को कहा जंग के बजाय तजारत करें दोनों अफ्रीकन मेरी तजवीज से खुश थे अमरीकी सदर डोनल्ड ट्रंप का दोहा में फौजियों ऐसी खिताब बोले बतौर सदर तनाजात का हल मेरी तरजीह है काबुल एयरपोर्ट पर हमले के जिम्मेदार को पकड़ना पाकिस्तान के इश्तराक से मुमकिन हुआ सदर ट्रंप ने गजा को तहवील में लेने का एक बार फिर इशारा दे दिया कहा गजा को फ्रीडम जोन बनाए और इसमें अमरीका को शामिल होने दें हमारे पास गजा के लिए बहुत अच्छे मनसूबे हैं अफगानिस्तान का बगराम एयरबेस किसी को नहीं देंगे अपने पास रखेंगे अमरीकी सदर ट्रंप मतहदा रारात पहुँच गए सदर शेख जायदल ऐसी मुलाकात दस सालों में एक अशार्य चार ट्रिलियन डॉलर की सरमाकारी का आज पाकिस्तान सीज फायर बरकरार रखने के लिए पुरज में किसी भी जारहीत का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा अपनी खुद मुख्तारी और इलाकई सालमियत का भरपूर दिफा करेंगे वजी अजम शहबाज शरीफ का दो टॉफ पैगाम जमहरी आजान के सदर इलहमीफ को टेलीफोन कशीदगी के दौरान हिमायत पर शुक्रिया अदा किया शहबाज शरीफ का भारतीय क्यादत की हालिया इश्ते इस, इस बयान पर तशवीश का इजहार कहा इलाकाई अमन के लिए भारत के साथ जंग बंदी पर इतफाक किया जम्मू कश्मीर का तनाजा जनूबी एशिया में इसकाम की बुनियादी वजह है मसला यूएन की किरारदादों के मुताबिक हल करने पर जोर चाहते हैं सीज फायर कायम रहे और ये अमन की बुनियाद बने ऐसी सूरत हाल नहीं चाहते कि दो ऐतमी ताकते जंग की तैयारी पकड़े दोनों मुल्क मुतद जंगे लड़ चुके हैं लेकिन कभी पानी को निशाना नहीं बनाया गया चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की गुफ्तु का भारत ने सिंधु पर तारीखी हमला किया शायद भारत ने पानी पर पाबंदी का तरीका इसराइल से सीखा है इसराइल ने भी गजा में खाने पीने की अशिया पर पाबंदी लगा रखी है उम्मीद है भारत के साथ सिंतास इमताज पर बात होगी अगर नए मुहिदे भी करने हैं तो पहले भारत पुराने मुहदों पर अमल करे दो हजार उन्नीस में भी भारत ने कश्मीर से मुतल एक फैसले किए वजी अजम शहबाज शरीफ मोदी और सदर ट्रंप के लिए इम्तिहान है। ऑपरेशन बनियान मरसूस की कामयाबी सेनेट में करारदाद मुतफिका तौर पर मंजूर अफवाज पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश आर्मी नेवी और एयरफोर्स ने पेशा वाराना महारत का मुजाहरा किया पाकिस्तान ने भारतीय जारहीत का मुंह तोड़ जवाब दिया इस तरह के मिस एडवेंचर का भारत को भरपूर जवाब देते रहेंगे सिंध ताश माहिदा पाकिस्तान की सलामती का मसला है पानी मअतल करना जंग के मुतरिफ होगा अपने हिस्से के पानी का दिफा करेंगे मसला कश्मीर समेत तमाम तनाज़ात को जामे मुजात से हल किया जाए करारदाद का मतन सैनिटर शेरी रहमान ने कहा भारत ने पाकिस्तान पर जंग मुसलत की मुसल्ला अफवाज ने भरपूर जवाब दिया कौम के सर फखर से बुलंद कर दिया बिलावल भुट्टो ने आलमी सतह पर पाकिस्तान का भरपूर मुकदमा लड़ा पी टी आई के शिबली फराज बोले नरेंद्र मोदी का बयानिया बुरी तरह नाकाम हो गया पाक फजाइया ने जंग के नए मैार सेट कर दिए पाकिस्तान खुद दहशत गर्दी का शिकार है हमने कभी किसी पर इल्जाम नहीं लगाए पाकिस्तान की भारतीय वजीर दिफा की आठवीं असाशों ऐसी मुताल बयान की मजम्मत राजनाथ सिंह का गैर जिम्मेदाराना बयान भारत की नाकाम अमली की आकाश करार दे दिया तर्जमान दफ्तर खारजा कहते हैं भारत रिवायती जंग में नाकामी पर न्यूक्लियर ब्लैक मेलिंग का सहारा ले रहा है भारत में जोहरी मवाद की चोरी का वाकत आलमी तशवीश का बायस होने चाहिए हमें किसी न्यूक्लियर ब्लैकमेलिंग की जरूरत नहीं है भारत खुद साख्ता एक्ट में ब्लैक मेलिंग में मुबतला है किसी धमकी से मरूब नहीं होंगे आलमी बरादरी भारत में होने वाले वाकत की आजादाना करवाए। उधर आलमी आई ए, ए, ए ने भारतीय दावे झूठ के पलंदे करार दे दिए कहा पाकिस्तान में किसी किस्म की साबकारी के अखराज की इतला नहीं मिली पाकिस्तान और भारत का आइंदा बजट में दरामदी टैक्सेस में 120 सौ बीस अरब रुपए की बड़ी कमी का फैसला फैसले का मकसद मैशत को बैरूनी के लिए खोलना है आई एम एफ बजट के हवाले से वर्चुअल मुखरत जारी हैं। है के मुताबिक ज्यादा से ज्यादा कस्टम ड्यूटी पंद्रह फीसद मुकर की जाएगी मौजूदा कस्टम ड्यूटी पाँच साल में कम की जाएगी मनसूबे से मजमू तौर पर पाँच सौ बारह अरब रुपए के महसूल मुतासर होंगे प्रॉपर्टी की खरीदो फरुख पर कैपिटल गेन टैक्स की शराब में पच्चीस फीसद तक इजाफे की तैयारी कैपिटल गेन टैक्स की से बढ़ाकर तक करने का इनका पाकिस्तान ने भारत को जवाब देकर अहले गजा का बदला ले लिया है हिंदुस्तान ने भी इसराइल की तरह शहरी और मसाजिद को निशाना बनाया पाक फौज ने मुंह तोड़ जवाब देकर तारीख रकम की पाकिस्तान अगर भारत का गुरूर खाक में मिला सकता है तो मुस्लिम ममालिक इसराइल को भी तबाह कर सकते हैं मौलाना फजल रहमान का कोता में मिलियन मार्च से खिताब का हुकूमत हमें इजाजत दे तो इसराइल की ईट से ईट बजा देंगे ट्रंप से कहता हूँ इसराइल की खुश पनाई से बाज आ जाए फजल रहमान की जानब से भारत को भी जारियत ऐसी बाज रहने की तम्बी कहा मोदी का बाप भी पाकिस्तान के हिस्से का पानी नहीं रोक सकता गुड और बैड अस्क्रियत पसंदों का फर्क खत्म हो गया पाकिस्तान दुनिया का वायद मुल्क है जो एलहदगी पसंद तहरीकों को बर्दाश्त करता है जिस जंग में बलोचिस्तान को धकेला गया वो ला हासिल है वजीर अलाफराज भुट्टी कहते हैं कि तशद से यह मुल्क तोड़ा नहीं जा सकता बलोच एलहदगी पसंद तहरीक का अंजाम भी कुर् तहरीक वाला होगा हमारे बागी अफगानिस्तान में हुकूमती सरपरस्ती में रह रहे हैं जो खतरों गारत गिरी हो रही है उसमे नुकसान बलोच कौम का है तारीख को हमने अपनी मर्जी से मशक किया बलोचिस्तान से मुख्य तस्वर और हकीकत में बड़ा फर्क वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की अजला यू के पाकिस्तान सीरियस क्राइम एंड लॉ इन्फोर्समेंट प्रोग्राम के हुम और वजारत दाखिला के आला अफसरान की शिरकत महसिन नकवी ने कहा बच्चों की ऑनलाइन हरासानी के तजारों के लिए तमाम वसाई इस्तेमाल किए जाएंगे गैर कानूनी माइग्रेशन की रोकथाम के लिए डीपोट अपराध को पाँच साल के लिए पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट में शामिल कर दिया गया उम्मीद करता हूँ की आपको तो आज की वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और मजीद इस तरह की वीडियो देखने के लिए तुम्हारा चैनल सब्सक्राइब करें मिलते हैं इजाज़त दीजिए